पण त्यासाठी परमेश्वरच्या मंदिरात आपण कसं आलं पाहिजे हे आहे आणि उद्देशक पाच वाद पहिल्या वर्षामध्ये आपण पाहतो की जेव्हा तुम्ही देवाच्या मंदिर येता तेव्हा कसं आलं पाहिजे आणि सांभाळून पाहून टाकलं पाहिजे सांभाळून आलं पाहिजे सांभाळून आलं पाहिजे सांभाळून घे म्हणजे काय

मेरे पास नहीं है अब सब बोला है बीच बीच में जब अब्राहम ने जब अब्राहम ने वर्ष के हो गया तब यहुआ ने उसको दर्शन देकर कहा मैं सर्वशक्तिमान ईश्वर हूँ मेरी उपस्थिति में चल और सिद्ध होता जा इधर परमेश्वर अपन से बात कर रहा है कि मैं सब सब शक्तिशाली परमेश्वर हूँ मैं तुम्हारे सामने हूँ मन में रख के परमेश्वर के सामने चलना है परमेश्वर के मंदिर में परमेश्वर के भवन में कैसे आना है हम सब सामर्थशाली परमेश्वर को मिलने आ रहे हैं सब सामर्थ्यशाली परमेश्वर के पास आ रहे हैं ये मन में सोच के संभाल के परमेश्वर के मंदिर में आना चाहिए हमको सही तरीके से परमेश्वर के भवन में आना चाहिए आप, आप, कैसे भी हो स्त्री हो पुरुष हो गरीब हो श्रीमंत हो इस जात के हो उस जात के हो ये कुछ फर्क नहीं पड़ता लेकिन आपको कैसे परमेश्वर के सानिध्य में आना चाहिए ये हम बात हैं कि अब्राहम परमेश्वर ने बोला है कि मैं सब सामर्थ्यशाली परमेश्वर हूँ और मैं तुम्हारे सामने हूँ ये मन में सोच के तू सात्विक मन से चल और उसी तरीके से हमको परमेश्वर का तो वचन बोलता है कि तू देवाच्छा मंदिर में जाशी तेरुआ सांभाड़ पहुँचना हर व्यक्ति तो में संभाल के हमें सात्विक मन से हमें पूरे मन से दिल से परमेश्वर का भय मानते हुए संभालते हुए परमेश्वर के मंदिर में आना चाहिए आले रिया। और हमको कैसे परमेश्वर के मंदिर में आना चाहिए दूसरा पॉइंट मैं बता रहा हूँ मैं चार पॉइंट बोलने वाला हूँ इसमें से दूसरा पॉइंट तो है वो आप पढ़िए भजन संहिता की किताब एक उसका पहला वचन स्तोत्र संहिता पुस्तक एक सौ बाईस